नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसमें डेक्स्ट्रो मिथोरफैन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनेरामिन मैलिएट मिला होता है। इसकी एमआरपी लगभग 170 रुपीज़ है। यह फाइजर कंपनी द्वारा बनाई जाती है। कोरेक्स डीएक्स का यूज हम तब करते हैं जब किसी व्यक्ति को सूखी खांसी, गले में खराश, सर्दी या बलगम बाहर ना आ रहा हो, तो उस दौरान कोरेक्स डीएक्स सिरप बहुत ही अच्छा काम करता है और एक बेहतर रिजल्ट देता है। याद रखने वाली बात यह है कि इस सिरप को लेने के पहले या लेने के बाद आपको आधे घंटे तक पानी नहीं लेना है।